हेलो फ्रेंड्स, सुनीता मोहन्स किचन में आपका स्वागत है। आज हम ब्रेड समोसा बनाएंगे। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आप सबसे पहले वीडियो देख सकें। इसके लिए हमें चाहिए फ्रेश ब्रेड, जिसका हम किनारा निकाल देंगे 4 पीस। एक बड़े साइज़ का आलू जिसे हम उबालकर छीलकर अच्छे से मैश कर लेंगे। हाफ कप बारीक कटा हुआ प्याज, हाफ कप उबला हुआ मटर, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता हाफ कप, 1 टेबल स्पून मैदा, हाफ टी स्पून अजवाइन, चुटकी भर हल्दी पाउडर, गरम मसाला हाफ टी स्पून, नमक हम स्वाद के अनुसार लेंगे, गोटा जीरा हाफ टी स्पून, बारीक कटा हुआ लाल मिर्च हम स्वाद के अनुसार लेंगे। इसके जगह हम लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। समोसे को फ्राई करने के लिए वेजिटेबल ऑयल। तो चलिए हम फटाफट से ब्रेड समोसा बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम पैन को मीडियम हीट पर गर्म करेंगे। इसमें हम करीब 1 टेबल स्पून तेल डालकर इसे हम गर्म करेंगे। तेल गर्म हो गया है, इसमें हम जीरा डाल करके इसे हम थोड़ा भून लेंगे। जीरा अच्छे से भुन गया है, अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालकर इसे हम 1 से 2 मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज अच्छे से भुन गया है, अब हम इसमें मटर, उबला हुआ आलू, अजवाइन, हल्दी पाउडर, चिली, गरम मसाला पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। इसे हमें मीडियम हीट पर ही 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से भुनना है। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें भुना हुआ मूंगफली भी ऐड कर सकते हैं। मसाला जो है अच्छे से भुन गया है, अब हम हीट को ऑफ कर देंगे और इसमें हम बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालकर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। हमारा स्टफिंग तैयार है, इसे अब हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मैदे में हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। ब्रेड का एक पीस उठाएंगे, इसे हम बेलने से हल्का सा बेल लेंगे। फिर इसे हम चाकू की मदद से बीच में ऐसे कट कर देंगे ट्रायंगल शेप में। इसी तरह से हम ब्रेड का पीसेस को रेडी कर लेंगे। ब्रेड के एक पीस को हम हाथ में उठाएंगे और एक साइड हम हल्का सा मैदे का घोल लगा देंगे इस तरह से। फिर दोनों साइड्स को पकड़कर हम इस तरह से हल्का सा दबाते हुए कोन बना लेंगे। बीच में हम स्टफिंग को डालकर फिर ब्रेड के चारों तरफ से हल्का सा मैदे का घोल लगाकर इसे हम इस तरह से हल्के से दबाते हुए सील कर लेंगे। अगर ब्रेड जो है अच्छे से सील नहीं हो पा रहा है तो इसमें हम ज़्यादा से करके मैदे का घोल लगाएंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए हाथ से दबा के रखेंगे तो वो अच्छे से सील हो जाएगा। इसी तरीके से हम समोसे तैयार करते जाएंगे। समोसा फ्राई करने के लिए तैयार है। इसके लिए हम कढ़ाई या फिर पैन में हम तेल डालकर इसे हम मीडियम हीट पर गर्म करेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें समोसे डाल करके इसे हम दोनों तरफ से हल्का गोल्डन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। समोसा दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे और बाकी बचे हुए ब्रेड समोसे को भी हम फ्राई कर लेंगे। हमारा गर्मा गर्म ब्रेड समोसा तैयार है। इसे हम चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यह रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और इसे बनाने में भी कम टाइम लगता है, तो आप यह रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपको यह रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में लिखिए। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।